इंटरेस्टिंग रेसिपी। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी कि सिंपल बेसन से ही और कुछ और इंग्रेडिएंट्स यूज़ करके आप मज़ेदार नमकीन घर पे ही कैसे बना सकते हैं। तो ये नमकीन बनाना बहुत ही सिंपल है, तो ये रेसिपी को आप एंड तक ज़रूर देखना ताकि आप कोई भी चीज़ मिस आउट ना करें। तो वो नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले हमें ये सांचे की ज़रूरत पड़ती है। ये मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया था। तो ये स्टील का है और इसका कॉस्ट कुछ 249 रुपीज़ है। तो इसकी लिंक मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर लूँगी। इसके साथ में ये 6 तरह की ब्लेड्स आ जाती है। जैसे अलग अलग तरह की आपको साइज़ की सेव या गाठिया बनाना है तो वो है। उसके बाद में पापड़ी बनाने के लिए भी अलग से ब्लेड है और चकली बनाने के लिए भी अलग से ब्लेड है। तो मैंने चकली बनाने की रेसिपी ऑलरेडी शेयर किए हुई है, तो उसकी लिंक मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर लूँगी। अगर आपने चेकआउट नहीं किए तो उसको ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। बहुत ही ईजी और इंस्टेंट चकली आप घर पे कैसे बना सकते हैं तो वो मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। तो आज मैं आप लोग को बताती हूँ कि आप बेसन से सिंपल बेसन यूज़ करके कि कैसे मज़ेदार नमकीन बना सकते हैं। तो अब सबसे पहले यहाँ पे हम आटा लगा लेते हैं। यहाँ पे मैं 2 तरह का आटा लगाने वाली हूँ। तो पहला आटा लगाने के लिए मतलब सॉफ्ट गाठिया और सॉफ्ट पापड़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 1 कप तेल और 1 कप ही पानी ले लिया है। अब इनको हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि वो घी की कंसिस्टेंसी में आ जाए। बस आप देख सकते हैं कि कैसे मैं स्पैचुला से इसको मिक्स करती जा रही हूँ। आप चाहे तो हाथ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए धीरे धीरे वो कैसे घी की कंसिस्टेंसी में आ रहा है, मतलब तेल और पानी अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। सो आप देख सकते हैं तेल और पानी अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ पे मैंने हाफ कप तेल जितना और साइड में लेके रख दिया है क्योंकि आटा गूंथते वक्त हमें तेल की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद में मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच अजवाइन ले ली है। इसको इस तरह से हाथ से पीस के डाल दीजिए और आधी चम्मच जितना ही नमक ले लीजिए और यहाँ पे मैं थोड़ा सा पिंच ऑफ सोडा डाल दूँगी। अब यहाँ पे मैंने ये 4 कप जितना बेसन ले लिया है, तो थोड़ा थोड़ा करके मैं बेसन ऐड करती जाऊँगी और आटा गूंथती जाऊँगी। हमें इसका सॉफ्ट आटा लगा लेना है। अब देख रहे हैं कि इस तरह से मैं मल रही हूँ आटे को। इसका मेन स्टेप बस ये आटा लगाना ही है, बाद में तो बहुत इजी हो जाता है बनाना। आटा आपका अगर अच्छे से लगेगा तो जो गाठिया और पापड़ी बनेंगे वो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। अब गाठिया और पापड़ी को अगर ऐसे नमकीन में मिक्स ना करना चाहे तो ऐसे भी अलग तरीके से बना के रख सकते हैं, उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। अब जब 4 कप जितना बेसन मिक्स हो जाए तब आप इसमें थोड़ा थोड़ा तेल मिलाते जाइए और इस तरह से आटे को गूंथते जाइए। तो आप देख रहे हैं कैसे मैं थोड़ा थोड़ा तेल मिलाती जा रही हूँ और आटा देखिए कैसे बनता जा रहा है। बस इस तरह से हम आटा लगा लिया है, हमने एकदम सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब इसके 2 राउंड बना के हम इसको साइड में रख देंगे। एक से मैं गाठिया बनाऊँगी और एक से मैं पापड़ी बनाऊँगी। अब साथ ही साथ मैं यहाँ पे दूसरा भी आटा लगा लेती हूँ। इससे मैं बनाने वाली हूँ कड़क वाले गाठिए और सेव। तो यहाँ पे मैंने 3 कप जितना आटा ले लिया है बेसन का, पिंच ऑफ सोडा ले लिया है, आधी चम्मच जितना नमक ले लिया है, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, अजवाइन को आप इस तरह से हाथ से मसल कर डालिए और 2 बड़ी चम्मच जितना तेल। अब इनको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद में नॉर्मल पानी से हम जैसे आटा लगाते हैं उसी तरह से इसका आटा गूंथ के तैयार कर लेंगे। एंड में बस ये थोड़ा सा ऑयल लेकर इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और इसके भी 2 राउंड बना के साइड में रख लेंगे। यहाँ पे क्या क्या तैयारी कर रखी है, मैंने एक पैन ले लिया है फ्राई करने के लिए, एक बर्तन ले लिया है जिसमें मैं नमकीन निकालने वाली हूँ। उसके बाद में जो आटा हमने लगा के रखा है वो हो गया। उसके बाद में थोड़ी सी मूंगफली ले ली है, थोड़े से काजू ले लिए हैं और बाद में छौंक डालने के लिए यहाँ पे मैंने कड़ी पत्ता और हरी मिर्ची ले ली है। अब यहाँ पे पैन में हम ऑयल डाल देंगे और अच्छे से गरम कर लेंगे।
उसके बाद में जो ये साँचा है इसमें भी अच्छी तरह से हम चारों तरफ ऑयल लगा लेंगे और जो नरम वाला हमने आटा लगाया था सबसे पहले वो ले लेंगे। मैं अभी ये सबसे पहले जाड़ी वाली गाठिया बनाने वाली हूँ। इसको भावनगरी गाठिया भी बोलते हैं। तो अभी बस इसको अच्छे से हम ऑयल लगा लीजिए चारों तरफ और वो आटे को इसमें डाल के अच्छे से बंद कर लीजिए। अब बस हमें नमकीन फ्राई कर लेना है, तो उससे पहले हम देख लेंगे तेल अच्छे से गर्म हो गया है क्या। तो बेसन जैसे ही ऐसे ऊपर आ जाए वैसे ही अभी हमने साँचे में गाठिया डाले हैं, तो आप देखिए किस तरह से घुमाकर बस इसको ऑयल में डाल देना है। तेल बस अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए कि बेसन तुरंत ऊपर आ जाए। तो इसी तरह से हम सारे जो भी है साँचे, आप अलग अलग शेप जो चाहे वो ले सकते हैं और उसको बस इसी तरह से गरम तेल में डाल दीजिए और फ्राई कर लीजिए। इनको ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे ही बबल्स आना बंद हो जाए वैसे ही आप समझिए वो फ्राई होकर रेडी है। जब तक यहाँ पे ये फ्राई हो रहा है तब तक मैं यहाँ पे दूसरा साँचा भी रेडी कर लूँगी। दूसरी ब्लेड डाल दूँगी, थोड़ा ऑयल लगा लूँगी और आटा डाल दूँगी दूसरा वाला। तो इसी तरह से आपको सारी सेव बना लेनी है। सेव पापड़ी आप जो चाहे वो बना सकते हैं। यहाँ पे मैं नरम आटे की अभी पापड़ी बनाने वाली हूँ, तो मैंने वो स्ट्रेट वाली जो ब्लेड है वो ले ली है, उसको अच्छे से ऑयल लगा लिया है। बस अब देख सकते हैं बबल्स ख़त्म हो गए हैं सारे, ये हमारे फ्राई होकर रेडी है। तो इसको हम अभी एक बर्तन में निकाल लेते हैं। सो अब सारे नमकीन जो है उसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मूंगफली और काजू को भी हमने फ्राई करके इसी में मिक्स कर लिया है। अब उसके बाद में यहाँ पे 2 टेबलस्पून जितना ऑयल ले लिया है और हरी मिर्ची को लंबी लंबी काट के और कड़ी पत्ता दोनों को डाल दिया है और बस ये अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद में हम मिला देंगे इसको भी।